हाय एवरीवन। दोस्तों, आज बहुत इंटरेस्टेड वीडियो लेकर के आया हूँ आप लोगों के लिए। बहुत इंटरेस्टेड वीडियो है और घरेलू उपाय बताऊंगा, आसान तरीका बताऊंगा। जैसे अगर किसी को नाक से खर्राटे आ रहे हैं और अगल बगल वाले परेशान हो रहे हैं आपके खर्राटे से, तो उसको ठीक करने का जो है मैं आसान चमत्कारी नुस्खा बताऊंगा। घरेलू उपाय बहुत आसान नुस्खा बताऊंगा। अब कोई विशेष ताम झाम नहीं। उसके लिए क्या है, आप एक गिलास पानी लीजिए। एक गिलास पानी में आधा चम्मच दालचीनी का पाउडर डालकर जो है सोने से आधे घंटे पहले पी लें। पीने के बाद देखेंगे जो है आपके खर्राटे धीरे धीरे आने बंद हो जाएंगे। आपको कम से कम हफ्ता 10 दिन करना है। ऐसे कर देंगे तो हमेशा के लिए खर्राटे आना